We are truly lucky to have this one-of-a-kind movie here, and we are very, very glad to view this in the coming week when the movie is released. I would also want to tell you something, that Pad Man is the world's first movie on sanitary pads. Was anybody here aware of that? The movie, as we can see from the trailer itself, is one man's journey towards finding solution to women's health issues, in particular periods. In India, even at that time, periods was considered to be a taboo. The word pads or sanitary pads was not that much, people won't say it too much. It wasn't a daily word. Especially men would try to ignore this issue completely. But one person took the initiative and he took the steps of creating something which could be beneficial to the women in India, in the villages in particular. And the story is of that one man, Pad Man, way better than the Spider-Man or the Superman of New York. So can we hear a huge round of applause for the makers and the entire cast and team that is present here? Can we hear a huge round of applause for them? Everybody, let's have a huge round of applause for them. And I would request the presence of the following people here on the stage, starting with the director of this amazing movie, Mr. R. Balki. Can we have sir here with us? Thank you so much, sir. Next, I would like to call Miss Prerna Arora, Tricarch Entertainment. I think the concerned person is not here right now, but it is okay. We have an amazing lady here with us, Miss Twinkle Khanna. Let's call the lady here. Followed by her Mr. Right, and of course, the star, the sensation, the rock star, Mr. Akshay Kumar. Can we hear a huge round of applause for them? Last but not the least, let's have the scintillating lady of the movie here on board with us, Ms. Radhika Apte, here as well. Everybody, can we hear a huge round of applause for the entire cast? We are so lucky to have them here with us. Thank you so much, sir and ma'am, for giving us your valuable time and coming in here. Hello everyone. Good evening. आज सबसे पहले मैं आप लोगों से माफी चाहूँगा थोड़ा बहुत लेट हो गया क्योंकि जस्ट कमिंग फ्रॉम गुजरात तो आज प्लेन में कोई टेक्निकलिटी हो गई थी तो प्लेन से वक्त उड़ा नहीं तो उसके लिए मैं माफी चाहूँगा आज जिस इंसान की ये कहानी है मैं आप लोगों से उसको मिलाना चाहूँगा और आप सभी उसके बारे में जानते हैं जिस इंसान ने पहली बार डेयर किया कि एक सैनिटरी पैड खुद पहन के और उसने एक्सपेरिमेंट किया अपने आप पे देखना चाहता था कि बिकॉज ही वांटेड टू मेक अ लो कॉस्ट सैनिटरी पैड सो बस सर इसका इज ऑन हिज वे तो मैं हम थोड़ा उनका इंतज़ार करते हैं दो तीन मिनट में वो भी आ जाएंगे लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप में से कोई भी है जो प्रश्न पूछना चाहता है मुझसे पूछना चाहता है मेरी वाइफ है बालकी जी हैं राधिका मैडम हैं तो अगर कोई प्रश्न कुछ पूछना चाहता है तो हम शुरू करते हैं मैम यू वॉन्ट टू आस्क गिव द माइक I want to ask something जब मैं pads लेने जाती हूँ normal shop पर so मैं भैया को बोलती हूँ and आसपास जितने भी लोग होते हैं भैया समझ जाते हैं कि मुझे sanitary napkins चाहिए but वो पहले उनको attend करते हैं उनके जाने के बाद वो मुझसे धीरे से पूछते हैं आपको क्या चाहिए मैं उन्हें बताती हूँ that I want whisper whatever the brand is फिर उसके बाद वो मुझे proper newspaper में wrap करके देते हैं black polythene में देते हैं वो इतना awkward क्यों feel कराते हैं क्या इस movie के बाद ये awkwardness खत्म होगी Can I buy sanitary napkins like normally? I think that is exactly what we are trying to do. Why is there any shame or embarrassment about our simple biology?
In fact, it's the most important biological function, because if we did not have our period, then none of these people sitting here would be born, right? So next time if Veda Bhaiya does that, you remove it from the wrapper, bang it on his head and say, next time don't do this to anybody else. Thank you, ma'am. And one more thing. Can I take a pad selfie with you? Yeah. We'll do that afterwards. Ma'am. We'll do that afterwards. Yes, ma'am. I'm here only. Thank you, sir. Akshay, I would like to ask something here before the press starts asking you and bombarding you with questions. Everybody, let's have the original Padman on stage with us. Finally, we have both the Padmans in question on stage with us. Can we hear a huge round of applause for the entire star cast and team one more time? Thank you so much. I myself did a bit of research on the movie Padman before coming here because I was very nervous. I'm a huge fan of both Twinkle Ma'am and Akshay Sir. And what I come across as one of the best marketing promotions techniques that is there prevalent through this movie. I would like to tell you something, but before I accentuate more onto that, I would have one question for the director of the movie here. Sir, I read about Innovation Summit, which is also part of the marketing strategy which was planned for the movie. Let me tell you, Innovation Summit is actually providing felicitation to those innovators who are trying to bring some change in the society at grassroots level. Sir, what is your take on to it? I would want to know. Yeah, the innovation, the foundation you mean? Yes. The National Innovation Foundation in Delhi, they have, they actually encourage so many fantastic innovators. Mr. Murugananda would know a lot about it. He's also one of the biggest innovators. Yeah, so we had this Innovation Foundation meeting in Bombay, where each one of them came and told their stories, and really it was really really fascinating. And when you hear more from Muruga sir, you'll understand that each of their stories is like a thriller. You know, it's like a fascinating screenplay, a movie there in itself. But I don't think anything is as exciting as what Muruga will have to tell you soon. Akshay sir. I am Rahul Jain from Namokar Channel. Sir, मेरा आपसे सवाल है कि जैसे आपने periods के मुद्दे पर पूरी दुनिया के सामने एक बात रखी है और उससे कहीं ना कहीं लोगों की सोच में परिवर्तन आएगा, लेकिन आजकल भी काफी घर ऐसे हैं कि जहाँ पर एक सेक्स एजुकेशन को लेकर पेरेंट्स अपने बच्चों से खुलकर बात नहीं करते हैं, बच्चों को भी कहीं ना कहीं हेजिटेशन रहती है, उसे एक गलत नजर से देखा जाता है, उस पर आपकी क्या विचार है और आपके घर में कैसा माहौल रहता है आप अपने बच्चों के साथ? मेरे घर में तो बिल्कुल ठीक माहौल है, कोई खराबी नहीं है मेरे घर के माहौल के बारे में. और जहाँ तक कि आपने जो सवाल किया है उसका उत्तर यह है कि अब वो दिन हवा हुए बहुत बहुत जल्द ही. मुझे लगता है इस फिल्म के रिलीज के बाद अब कोई हेजिटेशन महसूस नहीं करेगा, क्योंकि माँ बाप अपने अगर बच्चे से बात करना चाहेंगे तो अगर हेजिटेट फील करेंगे तो वो कहेंगे चल पैडमैन के डीवीडी लगा के देख लेते हैं, या बच्चे अपने माँ बाप से कहेंगे. अभी हाल ही में कल हमने एक ट्रायल रखा था तो कुछ लोगों को बुला के हमने फिल्म दिखाई मुंबई में, और फिल्म खत्म होने के बाद एक लड़की को हमने देखा कि वो कोने में खड़ी होकर रो रही थी. तो बालकी साहब जो हमारे डायरेक्टर हैं वो उनके पास गए तो ही गॉट अ बिट वरीड कि भैया रो क्यों रही हो तुम. तो सडनली वो बोली कि मेरे घर में मेरे जो हस्बैंड है हर महीने मेरे मदर इन लॉ के साथ इसी चीज पे लड़ते हैं, क्योंकि मदर इन लॉ कहती है कि नहीं जब पीरियड्स होंगे तो तुम्हें बाहर सोना है और किचन में नहीं आना है, मंदिर में नहीं आना है. तो वो लड़ाई चलती रहती है. कहते मैं आज इतनी खुश हूँ कि मैं अपने मदर इन लॉ को और अपने हस्बैंड को साथ में लेके ये फिल्म दिखाने लाऊंगी और मैं देखूंगी अब क्या गलत हो सकता है. सो मैं यही कहूंगा कि इस फिल्म से काफी चेंजेस मैं महसूस करता हूँ कि इस फिल्म से काफी चेंजेस होंगे.
और ट्विंकल मैम एज ए प्रोड्यूसर जैसे आपने इसमें फिल्म में पार्ट प्ले किया है अपना, हेलो जी मैम, तो इसमें आपने आपकी खुद की क्रिएशन कितनी रही, आपने स्टोरी लाइन सारी चीजें आपके सामने हुई होंगी, तो आपने खुद क्रिएटिव इनपुट्स इसमें और कितना दिया मैम? मेरा सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है कि बहुत मुश्किल से 9 महीने जिसमें मैं एक्चुअली दूसरा एक तीसरा बच्चा पैदा कर सकती थी, मुझे 9 महीने लगे इनको कन्विंस करने कि इनकी कहानी हम स्क्रीन पे लाएं, तो आई थिंक वो बहुत एक बड़ा चैलेंज था ये पिक्चर में. ट्विंकल मैम, व्हाट चैलेंजेस डिड यू फेस व्हाइल मेकिंग ऑन दिस फिल्म? It's not my challenges are before the movie begins and after it is finished. The challenges while making the movie is the bosses. He's sitting right here, you can ask him. Akshay sir, आपसे एक सवाल है, ये फिल्म तो बहुत अच्छा लेसन देगी देगी सोसाइटी को, बट क्या आपको कभी सर ने अक्षय सर ने पैड लाकर दिया पर्सनली? हाँ बहुत बार लाके दिया है, ऐसा नहीं है कोई प्रॉब्लम. आपने कभी लाके दिया अपनी बीवी को? सच्ची बोलना सर, हाथ मत उठा लेना, आपकी बीवी कल पूछना पड़ेगा. ठीक है, बहुत बढ़िया, अगर आपने किया है तो बहुत बढ़िया सर. अक्षय सर, अक्षय सर, देखिए जीएसटी का जो प्रश्न है उसके कई अलग अलग किस्म के उत्तर हो सकते हैं, किसी को नहीं पता. मैं समझता हूँ जहां तक कि ये जीएसटी का सवाल है, ये जीएसटी इसलिए लगाया गया है क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनी के ऊपर, नहीं तो क्या होगा कि सिर्फ मल्टीनेशनल कंपनियां रह जाएंगी, जो छोटी छोटी कंपनियां हैं जिनके ऊपर जीएसटी नहीं पड़ता है वो मर जाएंगी, तो उसके लिए लगाया हुआ है. सो बेसिकली इट इज आई डोंट थिंक जो हमारी सरकार है वो ऐसा कोई टैक्स करना चाहती है. सो बट मैं यही दरख्वास्त करूंगा हमारी सरकार से कि जीएसटी तो अलग बात है, लेकिन रूरल एरियाज में पूरे भारत देश में हमें फ्री ऑफ कॉस्ट देना चाहिए सैनिटरी पैड. एक मिनट मैम, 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 दिस इज द आंसर मैम, दिस इज द आंसर. एक ही घर में रहते हैं. I'll just add one small thing which Akshay said. I think that you're all confusing taxes and everything else with the cost of the pad. There is a lot of cost which is like completely other than taxes, and there are a lot of other ways to make the pad affordable. All you're saying is make the pad more affordable. That's very different from GST. That's not the argument. Akshay sir. Akshay sir, main sawal aapse hai, sir, this side. Sir, hi sir, Sonali from Punjab ki. Sir, sabse pehle all the very best. Sir, this side. Yeah, go ahead. Sir, sabse pehle all the very best for your movie. सर मेरा सवाल आपसे बहुत ही सिंपल सा सवाल है कि रिलीज डेट को काफी कम दिन बचे हैं, तो क्या आप बहुत स्ट्रेस हो या नर्वस हो कि ऑडियंस की रिएक्शन क्या होंगे, क्योंकि काफी जगह पे अभी भी लोग अनएजुकेटेड है, इलिटरेट है इन मामलों में. अब देखिए स्ट्रेस और जहां तक का और क्या स्ट्रेस और क्या वर्ड यूज स्ट्रेस और टेंशन की बात है, तो 130 फिल्में रिलीज कर ली हैं इस वक्त और उसकी थोड़ी गुंजाइश थोड़ी कम है. टॉपिक बहुत ही हटके और इसे लानी चाहिए थी इंडस्ट्री. जहाँ तक का टॉपिक का सवाल है, इससे पहले शौचालय पे फिल्म बनाई थी, शौचालय एक प्रेम कथा, तो उस वक्त भी कई लोगों ने कहा भाई शौचालय टॉयलेट एक प्रेम कथा पे आप फिल्म बना रहे हो, आप स्ट्रेस नहीं हो कि ऐसी कोई फिल्म देखने आएगा? लेकिन भगवान का शुक्र है और ऑडियंस का शुक्र है, लोग आए देखने. तो इसको भी हम मतलब जैसे अभी पहला प्रश्न किया था कि वो मेडिकल स्टोर वाला प्लास्टिक की थैली में, काले प्लास्टिक की थैली में देता है, तो मैं वो मेडिकल वाला नहीं हूँ, मैं सामने लाना चाहता हूँ इसको. क्योंकि आज की डेट में लोग ऐसे अछूत मानते कि 5 दिन आप पूजा रूम में नहीं जाओगे, आप किचन में नहीं जाओगे, आप अचार नहीं छू सकते, तो मैम आप मानते हो? आपके पैड का चैलेंज लॉन्च किया, इसके पीछे का आइडिया क्या है, आप शेयर करना चाहेंगे?
जी शेयर करना यही चाहूंगा मुर्गा स्टार्टेड द चैलेंज सो लेट हिम स्पीक अबाउट मुर्गा सर हैज स्टार्टेड द चैलेंज सर व्हाई वाज यू व्हाई डिड यू चैलेंज एवरीवन सो इट इज जस्ट मेकिंग अवेयरनेस ऑन मेंस्ट्रुअल हाइजीन टू द अदर पीपल सो फार ओनली विमेन स्पीक अबाउट आई वांट टू स्पीक इवन द मेन हैज टू स्पीक अबाउट विमेन मेंस्ट्रुएशन Every father should know about menstruation. Every brother should know about menstruation. Every uncle should know about menstruation. The menstruation is not only for women, for men too. To emphasize that, we started that the challenge. मेरा नाम पूजा बत्रा है. मैं जी मीडिया से हूँ. मेरा सवाल अक्षय जी से है कि फिल्म जो एक बेहतरीन विषय पर आधारित है, शहर में तो लोग इसको देख ही लेंगे लेकिन रूरल तबके और जो निचले तबके के जो लोग हैं वहाँ तक आप फिल्म के जरिए अपनी आवाज किस तरह पहुँचाएंगे दूरदर्शन की समझ से और बहुत सारे और तरीके हैं जरूर लेके जाना चाहेंगे मीडिया की तरफ से यानी कि आप लोगों की तरफ से कई लोग मतलब आपके प्रोग्राम्स देखते हैं तो अगर आप भी ये बात मानते हैं कि लोगों को पता होनी चाहिए तो मैं आप लोगों से सबसे दरख्वास्त हाथ जोड़ के दरख्वास्त करूंगा कि इसके बारे में खुल के बात करें और लोगों को बताएं इसके बारे में क्योंकि हमारे हिंदुस्तान में करीबन 82% औरतें हैं जो इस्तेमाल नहीं करती मैडम प्रश्न पूछा तो यहाँ तो देख लो Okay. Akshay sir, on your right. So, previously makers were a little apprehensive about making films on a little socially conscious, themes. So, because they were not doing box office films, they were not doing that well. So, do you think with your toiletic Prem Katha and Padman, you think you're being able to or will you be able to break this notion amongst people and directors? Yes, I am very sure and I pray for it and I'm very confident also that there will be a lot of changes. I'll tell you, a little, थोड़ी सी बात है कि अभी मैं कभी सुबह सुबह उठ के जब कभी सोशल मीडिया देखता हूँ सो men have started talking about sanitary pad, menstrual hygiene. थोड़े दिन पहले मैं अपने वैन में बैठा हुआ था तो मेरे वैन के बाहर कुछ तीन चार लड़के they were discussing about the film. When have you seen men discussing about menstrual hygiene? So, कई लोग हैं जो उल्टा भी जवाब देते हैं इसके अंदर मतलब मैं जब सोशल मीडिया में देखता हूँ तो कोई एक दो को मैंने देखा जो वो बात कर रहा है सर क्या कर रहे हो अक्षय जी आप सैनिटरी पैड हाथ में पकड़े हो इट्स अ सिन यहाँ तक उनकी इनका दिमाग जाता है इट्स अ सिन वो कहते पाप है ये और ये चीज कम से कम वो डिस्कस करें लेकिन एक दिन आएगा दिस इज गोइंग टू चेंज एंड इट इज हाई टाइम इट स्टार्ट्स चेंजिंग इट इज हाई टाइम एंड आई वुड जस्ट रिक्वेस्ट एवरीवन सिटिंग हियर कि प्लीज राइट अबाउट इट एंड बिकॉज ऑफ थ्रू यू गाइस लॉट ऑफ थिंग्स कैन चेंज इंडिया नीड्स दिस चेंज एंड रिक्वायर्स दिस चेंज वेरी मच Okay, my next question is for both Twinkle Ma'am and you, sir. This is not the first film you're collaborating as a producer and an actor. So, has there been a certain instance, would you like to share that instance where you had a disagreement regarding some issue, regarding the film? Any sort of a disagreement on some point? Disagreement? Yeah, about, disagreement. About certain... Production? Production maybe or something on the script or something. किसी ने ज़्यादा पैसे मांगे? नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ हमारे बीच में और ऐसा कुछ नहीं हुआ कि she got upset about it कि मैंने किसी को ज़्यादा पैसे दे दिए या कम दे दिए ऐसा कुछ Thank you so much. मेरा सवाल प्रेरणा कहाँ से मिला सामने तो है प्रेरणा जी ऐसा है मैम कि मैं पहले ही ऐसी फिल्में बनाना चाहता था लेकिन मैं उस वक्त प्रोड्यूसर था नहीं मेरे पास इतने पैसे नहीं थे लेकिन अब मेरी वाइफ ने मुझे इसके बारे में बताया इन महाशय के बारे में बताया और फिर हमें बाल्की जैसे चुस्त और तंदुरुस्त डायरेक्टर मिले सो तो हमने ये फिल्म बनाने की सोची एंड इट इज़ हाई टाइम आपको जैसे वो जो मैडम थी जो यहाँ पहले बात करी थी ये हॉलीवुड ने भी आज तक सैनिटरी पैड के ऊपर फिल्म नहीं बनाई ये पहली फिल्म रहेगी कमर्शियल लोग डॉक्यूमेंट्री हमेशा फिल्में बनाते हैं क्योंकि लोग शर्माते हैं
फिल्में नहीं बनाना चाहते, लेकिन हमने कोशिश की है, ये कोशिश है जो आई होप इसमें सक्सेस मिले। हाय, मेरा सवाल आप सभी से है, एक मिनट एक सवाल यहाँ से कर लिया जाए जरा, वहाँ आप लोग लगातार कंटिन्यू सवाल कर रहे हैं, आई एम सो सॉरी मैं ऐसे कह रही हूँ। मैं ये जानना चाहती हूँ, पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन, और इतने लंबे करियर में मैं भी पहली बार देख रही हूँ कि सैनिटरी पैड पर हम लोग खुलकर बात कर रहे हैं, जो कि हम घरों में भी नहीं करते, तो इस बात की मुझे बहुत खुशी हो रही है। एंड आई एम श्योर इसके बाद, इस फिल्म के रिलीज के बाद शायद हम लोग खुल के बात करेंगे। मैं, मेरा सवाल ये है आप सभी से, जो कोई भी जवाब दे दे, कि ये जहन में कहाँ से आया कि इस सब्जेक्ट पर, इस विषय पर हम लोग फिल्म बनाएंगे? So I was doing some research on columns on menstruation, and I came across Murganatham's story, and immediately pretty it voice. Gripped me. It immediately gripped me because this was an incredible story about, there were three parts to the story. There was one part which was menstruation, where a man decided to do something for his wife, which became a larger movement. The other was, it was also a story about innovation, about a man who's not limited by his educational qualifications or his lack of proficiency in English, where he goes on to become an innovator. So even if we want to give a message across, we have to give it in a way which is entertaining, because if you don't interest people, they're not going to watch the movie. And his story was the most interesting story I'd ever read. So that's how we began. We've chased him, and I asked him if I could write a story in my book about him, and then eventually we decided to make Batman. Mera sawal Radhika aapke se hai. आपने एक इंटरव्यू के दौरान कहा था कि जब आपको पीरियड स्टार्ट हुआ था तब आपकी मदर ने पार्टी दी थी और काफी सारे आपको गिफ्ट्स भी मिले थे। हमारे देश में अभी भी काफी सारी ऐसी जगह है जहाँ पर इस दिन सेलिब्रेशन होता है, जब किसी को पता चलता है कि किसी लड़की को पीरियड स्टार्ट हुआ है तो उस दिन जश्न मनाया जाता है। आपकी फिल्म में भी एक ऐसा गाना है, तो इस विषय पे आपका क्या कहना है कि जश्न मनाया जाए या नहीं जाए? हाँ, कुछ भी आप क्या कहना चाहते हैं? ऑफ कोर्स मनाया जाए, जश्न मनाया जाए, उसके बाद वो and you should continue celebrating it, not just on that, exactly, not just on that day, but I think the attention and the love and the care that you shower the girl with, you need to see through that throughout the every month, and yeah, that's it should continue. That's what I feel. Hello sir, this side. Hello sir, here, this side sir. सर, ऐसा लग रहा है कि आपने इंडिया की काफ़ी प्रॉब्लम्स को टारगेट कर रखा है, जैसे पहले टॉयलेट, फिर उसके बाद पैड, सैनिटरी पैड, तो अगला टारगेट आपका क्या है? बेटा अगला टारगेट मतलब मैं तो एक कोई ऐसा थोड़ी बैठा हूँ कि टारगेट जो मतलब एक कोई फिल्म मिली वो बना दी यार, और बना दी तो मतलब इसमें ये नहीं है कि मैं अगला टारगेट मेरा हाउसफुल है बाय द वे, अभी उसमें पता नहीं क्या टारगेट निकलेगा। अच्छा, कुछ नहीं सर। अक्षय जी, आपने बहुत, आपकी फिल्म नीला बंसाली जी की पद्मावत के साथ रिलीज हो रही थी, तो आपने उनके साथ बैठ के ये डिसाइड किया कि फरवरी उनकी फिल्म के साथ रिलीज ना किया जाए, 9 तारीख को आपने डिसाइड किया, तो ये क्या, ये तो नहीं था कि कहीं उनकी पब्लिसिटी में कहीं बैटमैन को दर्शक ना मिले? जी आपका क्या सोचना है? आपने फिल्म को मेरा, मेरा सोचना की तरह आपने फिल्म को बड़े टाइम में, ये क्योंकि आप फिल्म भी नहीं आ रहे, हमने ये भी सोचा था, हमने इस बारे में ये सोचा था कि संजय साहब ने कहा था कि वो चाहते हैं कि हमारी फिल्म आगे चल जाए, मेरे प्रोड्यूसर हैं, मेरी दो फिल्में मेरे साथ हिट फिल्में बना चुके हैं, रावड़ी राठौड़ बना चुके हैं, गब्बर बना चुके हैं, और हम एक, हमारी जो इंडस्ट्री है वो एक परिवार है, एक फैमिली है, तो हमने ये डिसीजन लिया। आप लोग कुछ पीरियड क्रैम्प से रिलेटेड टिप्स देना चाहें हम लोगों को, तो टू द गर्ल्स आउट है, टू द मेन, ताकि वो समझ पाए कि कैसे हम डील करते हैं। Any profession, it yeah. doesn't matter whether you're in film industry or whether you're sitting in a shop or whether you're doing whatever. I think you can be able to, if you want to go pee, you'll tell them, right? I want to pee. Or if tomorrow your ankle gets sprained, or if you have a headache, you'll tell them, right, that listen, I have a headache, can you go get me a medicine? So it's the same thing that I always tell people, if I'm having cramps or if I have to do action, I always tell them, listen, I'm on my periods.
don't make me run 20 times. Please let's do a, you know, or whatever. Or I tell the director that, listen, it's a swimming scene today and I have my periods. Whatever it is. But be completely open. And you know what? If you are open, the other person is, you actually help the other person also get rid of his shame or her shame. So just be open. महावारी और नेटिव पैड से है जो इस विषय पे बात करने समाज में वर्जित माना जाता है, लेकिन इस फिल्म के बाद ऐसा माहौल बना है कि सेलिब्रिटी है पैड के साथ फोटो डाल रहे हैं और न्यूज छप रही है, लोग पढ़ रहे हैं, ऐसा लग रहा है ऐसी क्रांति हो रही, समाज सुधार हो रहा, समाज में नई चेतना जाग रही है और इस जो नए समाज सुधार हो रहा है इसकी अगुवाई आप कर रहे हैं, तो इसके लिए मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ कि समाज में जो नई लहर दौड़ी है उसके लिए। तो सर मेरा सवाल आपसे कि अक्षय कुमार का नाम आते ही जहन में खिलाड़ी कुमार की छवि बन जाती है। हम जानते हैं अक्षय कुमार कि अपने स्टंट खुद करते हैं, जब कोई शो बनता है खिलाड़ी के नाम पर तो उसको होश भी आप करते हैं, लेकिन एक जैसे आप पिछली फिल्म आई टॉयलेट एक प्रेम कथा, इसका पैडमैन, क्या अक्षय कुमार अपनी छवि बदल रहे हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है जी, ऐसी बात नहीं है। अक्षय सर, आई एम सुहेल सिद्दीकी फ्रॉम फिल्मी पाकिजा। अक्षय सर, दिस साइड सर। एक मिनट जवाब। हाँ, हो गया बेटा, यही है जवाब। यही है, ऐसी बात नहीं है, मैं छवि नहीं बदल रहा हूँ, अलग अलग चीजें कर रहा हूँ और ये चक्कर में नहीं हूँ कि मैं अपनी छवि बदलूँ। अक्षर, दिस साइड। I am Suhail Siddiqui from फिल्मी पाकीज़ा मैगजीन। सर, विषय बहुत अच्छा है और मेरा सवाल आपसे ये है, क्या किसी राज्य सरकार ने अभी तक अपने यहाँ पर टैक्स फ्री करने के लिए कोई अनाउंस किया है या आप अपील करेंगे राज्य सरकारों से इस सब्जेक्ट? कई जगहों पे, जैसे महाराष्ट्र में मैंने देखा रूरल एरियाज में वो लोग कई जगहों पे जाके फ्री सैनिटरी पैड दे रहे हैं जी। हमारे वहाँ मुंबई में BMC मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन उनके जितने भी सारे स्कूल्स हैं, 156 स्कूल्स हैं, वहाँ सैनिटरी डिस्पेंसर लगाया गया है। तो कई चीज़ें हो रही हैं और ये एक स्टेट में नहीं, कई स्टेटों में हो रही है। अभी मैं हाल ही में गुजरात में होके आया तो वहाँ CM साहब थे, उन्होंने अनाउंस किया हुआ है, कई चीजें चेंज हो रही हैं। कि सर फ्यूचर में भी कोई अवेयरनेस प्रोग्राम आप इस विषय को लेकर उठाते रहेंगे, चलाते रहेंगे, किसी NGO के साथ जुड़ेंगे? जी बिल्कुल, वो तो चलता ही रहेगा। जैसे अभी टॉयलेट है, अभी हम जहाँ मैं रह रहा हूँ वहाँ समुद्र का किनारा है, जू बीच आपने सुना ही होगा, तो वहाँ टॉयलेट्स लगा रहे हैं जी। तो मैं और मेरे कुछ मित्र हैं जो लगा रहे हैं, तो वो ऐसा नहीं है कि फिल्म रिलीज हो गई उसके बाद मैंने शौचालय के बारे में बात नहीं करनी। मौका मिलेगा, जहाँ मिलेगा वो ज़रूर करनी है, क्योंकि ये एक ऐसा विषय है इसके ऊपर बात करना और काम करना बहुत अच्छा है। एक्जेक्टली सर, जितना अवेयरनेस हो उतना अच्छा। थैंक यू सर। मैं जो आपके साथ बैठे हैं रियल पैडमैन जो हैं उनसे बात करना चाहूंगी, एक क्वेश्चन करना चाहूंगी। हां, आई हैव अ क्वेश्चन फॉर यू। द हू इज आस्किंग? या मैम गो अहेड। मुरुगन जी, सबसे पहले जब आपने सैनिटरी पैड बनाया था पहला, तो क्या आपके मन को तब आपने कभी सोचा था कि ये पैडमैन जो है वो सुपरमैन के बराबर खड़ा हो जाएगा और इस पर कोई फिल्म भी बनेगी? No, definitely never thought of it. Because it's a menstruation subject, wherever I'm going, I'm talking, I'm beaten by people. Who will think they're going to make a film? I scared whenever I'm going to speak, I will cover my both cheek with two hands. So in this situation, how can I think the film is going to come on the subject? Twinkle man, मेरा दूसरा सवाल Twinkle आपसे है, आपसे। Excuse me everyone, now we'll have the last three questions. Yeah, I'm asking. Yeah, okay, great. Yeah. Thank you. सबसे पहले क्या आपको लगता है कि पीरियड्स के दौरान जब फर्स्ट और सेकेंड डे होता है तो ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो ऐसे में जो वर्किंग लेडीज़ है उनके लिए कोई छुट्टी वगैरह, लीव वगैरह का भी कोई ऐसा क्राइटेरिया बनाना चाहिए कि उनको छुट्टी दी जाए, रेस्ट करने के लिए दी जाए, जो प्रोफेशनल जो वुमेन हैं उनको? और उन्होंने बोला, एक बहुत अच्छी बात बोली उन्होंने, बोला कि जब उनको पीरियड है वो जाके इनफैक्ट ज़्यादा भागती है,
ताकि कोई उन्हें ये नहीं बोले कि आप कमज़ोर हैं, आप घर पे बैठे हैं, आप वैसे भी इतने फोर्सेस हैं जो बोलते कि औरतों को घर में बंद करना चाहिए, हम उन्हें क्यों एक एक्सक्यूज दें हमें बंद करने के लिए। तो अगर आपको बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है तो जैसे कोई भी इन्होंने कहा कि अगर जैसे आपका पेट दुख रहा है आप जाकर उनको बोलिए मुझे आज छुट्टी चाहिए मेरा पेट दुख रहा है, लेकिन पीरियड्स को यूज़ करके हमें छुट्टी बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए मेरे विषय में। ट्विंकल मैम, गुड इवनिंग एवरीवन, टू क्वेश्चंस फॉर यू सर। फर्स्ट इज व्हाई डिड यू सेट द फिल्म इन मध्य प्रदेश सिंस मुरुगन सर्स स्टोरी इज बेस्ड ही इज फ्रॉम साउथ इंडिया एंड द सेकंड इज द सब्जेक्ट इज अ टैबू इन अ सोसाइटी सो डू यू फील दैट फैमिलीज वुड बी एंबैरस्ड टू कम टू वॉच द मूवी टुगेदर। Again, what I'd like to say is that even when you talk to your children, if you give them a lecture, they will behave like you're a television on mute. Your mouth is moving, but they are not listening. So same way, we have made a movie which is entertaining, so that our message goes through, people actually listen. Yes, for the first 2 minutes, maybe you'll feel, what is this topic? Because you have never addressed this in your life. But once you're there, after the first 2-3 minutes, you're immersed in the story, because you have to remember it's not only a story about menstruation, it's also a story about a man who has triumphed, a man who has made a great innovation. So I don't think that you will be at all uncomfortable coming with your children or your grandmother. In fact, I think please bring them. That is what I would say. Twinkle ma'am, good evening sir. How would you like to encourage women in India to get a voice on issues concerning them? Like, this is an issue that you have talked about, and how would you like to encourage women on other issues to get a voice on them? If you know, it's very easy to say we must just be fearless and talk, but I think for women to be fearless and to talk, they have to be financially stable. So you have to have a job, because if you're not financially stable, then you have to concur with whoever's living in your household. So please become financially stable, and then you will find your own voice. Thank you. And Akshay sir, parents usually change the channel while during the ads on sanitary pads. आपको क्या लगता है, आप क्या कहना चाहेंगे कि आपकी फिल्म से इस फिल्म से लोगों की मेंटालिटी बदलेगी? ये मेरा क्वेश्चन राधिका मैम और आप दोनों से है। मुझे लगता है कि कमर्शियल्स भी बदलेंगे, जहाँ पे ब्लू लिक्विड दिखाते हैं अब आज के बाद शायद रेड दिखाएंगे, शायद वो होगा। तो पेरेंट्स ही नहीं चेंज करेंगे, आई थिंक कमर्शियल्स भी चेंज हो जाएंगे। मैम मेरा क्वेश्चन राधिका जी से है कि राधिका जी, एक क्वेश्चन है कि जैसे सोशल मीडिया पे रेवोल्यूशन चलता है, तो आपको लगता है कि बैडमैन के रिलीज के बाद ये रेवोल्यूशन थोड़े टाइम बाद बंद हो जाएगा या कंटिन्यू रहेगा? I think social media, you're talking about a very small number of people anyway, and I think a film can have a very different kind of a reach. Social media is basically, no offense, but I just feel it's, you know, people just do it when they have spare time and they're just but doing it's it. It's a trendsetter nowadays. Yeah, it is for a few days. But what few this days film, ke saath hi rahega ya uske baad no, I think this will continue, because I think this will be the icebreaker, you know. If you actually take the entire family and go watch this film, the next time you have an advertisement playing on your television, you're not going to go and take a loo break or just turn your heads away, because together you have experienced something and you've tried to see everybody's sides in that. You've related to every character, even if you've been the opposite in your own house. And when you experience that together, and after every film when you go home, you talk. That's what films. Good evening, sir. On your right, Akshay sir. On your right, sir, सबने बहुत अच्छा सवाल पूछा आपसे, बट मेरा एक ही सवाल है आपसे। सर, आपने इस मूवी में सैनिटरी पैड और स्पेशली कॉटन, जो वुमेन्स पहले क्लोथ यूज़ करते थे, अब ये जो आया है, इसमें आपको नहीं लगता प्लास्टिक की मात्रा कितनी ज़्यादा है, ये कितना हार्मफुल है, इससे कैंसर की कितनी ज़्यादा खतरे हो रहे हैं वुमेन्स के ऊपर, आपको क्या लगता है इसके बारे में? सर, ये जो पैड में प्लास्टिक का यूज़ हो रहा है, see, we are talking about Muruganantham's sanitary pads, and I would like to tell you that it's 90% biodegradable, which is fantastic, and we are going to work towards making it 100%, and the rest, I think he will answer. Everybody, I think this is the last question that sir is answering now. This is the world's first hand pad, sanitary pad, without chemicals. The disposable is very easy. After using, you just bury it, it will decompose. So more than 90% it is organic material. So no side effect, nothing. If you are the women using the pad and the period time, see, feel coolness. Instead of, if you use the commercial pad, you feel hot. But if you use our pad, you feel cool. Such a comfort it will give, because it is organic pad. Okay.